से जा रहे हैं गीता घाट बाबा के, ये वहाँ पे जो झरना है वो, और एक डैम है सिकरिया डैम, वो आज हम लोग दिखाएंगे। और अब हम लोग चलते हैं। दोस्तों ये देखिए, आप ये सेंट एनिस स्कूल है जो बुढ़न के रास्ते में पड़ता है, और इसी रास्ते से हम होकर सिकरिया जो डैम है वो हम आप लोग जा रहे हैं। तो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा, एक तरफ पहाड़ी और एक तरफ हमारे खेत। यहाँ पे फंस चुके हैं। यहाँ से आगे जाने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है। ट्राई करते हैं हम लोग आगे, अगर बाइक जा सकता है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम लोग यहाँ बाइक लगा के पैदल वहाँ तक जाएंगे। दोस्तों आखिरकार हम लोग डैम पे पहुंच चुके हैं, और इस वक्त हमारे साथ इस गांव के एक बुजुर्ग व्यक्ति हैं। उनसे जानते हैं इस डैम के बारे में कुछ। आपका नाम क्या हुआ? मेरा नाम शिवनाथ पाल है। अच्छा, इस डैम के बारे में आप कुछ बताइए लोगों को। डैम में आज बने हुए 20 वर्ष से ज्यादा हो गया। इसके अलावा जब से डैम बना है तब से तो लोगों को बहुत सुविधा मिलता गया। यहाँ के लोगों को बहुत परेशानी है। कारण यह है कि दोनों नाला से जो पानी निकलने वाला है वह नाला डाइवर्सन है एकदम। ये दोनों नाला किधर किधर है? एक हमारे बगल में पीपल के पेड़ के पास है। अच्छा, और एक जो है वहाँ ताड़ के पास है। तो ये दोनों नाला का पानी कहाँ जाता है? ये नाला के पानी इससे होता है मलाव, सिकरिया, महादेवा, इस नाले से पानी जी। और वो जो नाला है उसे बेलहर, सिकरिया, श्रीपुर, बसंतपुर। और अब हम लोग नाला की ओर चलते हैं। कितने दिन से काम नहीं कर रहे हैं? ये आज 3 वर्ष से काम। मान लीजिए अभी पानी तो इतना डैम में भरा हुआ था कि दोनों फसल हो जाता, लेकिन इसके बिगड़ जाने की वजह से पानी अभी निकल गया, ताकि यहाँ के किसानों का कल्याण हो सके। देखिए अभी तक बहुत बहुत धन्यवाद बाबा आपका।
देख सकते हैं कि ये खूबसूरत झील जो है ये सासाराम के सिकरिया जो झील कहलाती है। ये पहाड़ों के काफ़ी बीचों बीच ये खूबसूरत झील का जो है वो मंज़र है। ये एक ऐसा मंज़र है कि जैसे कुदरत का एक नायाब तोहफ़ा हमारे सासाराम को मिला। इस जगह को आप देखें और इसकी सुंदरता को आप काफ़ी खूबसूरत नज़रिए से आप देख सकते हैं कि ये जो झील है इसमें आपको झरना भी है और काफ़ी आप इसमें पार्टी वगैरह जो है आप काफ़ी अच्छी तरीके से आप मना सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम लोग शिवपुर सिकरिया डैम से निकल रहे हैं और जो गीता घाट बाबा आश्रम और वाटरफॉल है उसकी ओर चलते हैं। हमारे साथ एक और बुजुर्ग, इस डैम के बारे में आप कुछ बताइए हम लोगों को। बहुत बने खूबसूरत जगह है, बहुत बने अच्छा जगह है। यहाँ आप लोग आइए, रात बिरात मैंने कोई भी यहाँ मैंने छून छार मैंने लूट पार यहाँ मैंने कोई ऐसी जगह नहीं है। तो ऐसा जगह दिखलाएंगे तो वहाँ से झरना बह रहा है, दोनों पहाड़ है और वहाँ बहुत से लोग ऐसे मैंने पड़े हैं, वहाँ बना रहे हैं, वो बना रहे हैं, वो बना रहे हैं, वो बना रहे हैं, अपना खा के अपना मस्ती में लोग एकदम मस्त कर रहे हैं। अब हम लोग गीता घाट आश्रम पहुंच गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मंदिर है, मुख्य मंदिर आश्रम भी इसको कहा जाता है। और यहाँ से हम लोग यहाँ पे अपना बाइक पार्क कर दिए हैं। इसके बाद हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा झरना है। आज के दिन में वो पानी तो नहीं होगा, थोड़ा बहुत पानी होगा, लेकिन चलिए आपको वो पानी भी दिखा देते हैं, वो झरना भी दिखा देते हैं। काफ़ी खूबसूरत झरना हुआ करता है जब बरसात का मौसम होता है। तो चलिए फ्रेंड, चलते हैं अब झरने के पास। मनुआ जंगल की तरह इस दृश्य को आप देख सकते हैं। और कहीं पर भी भालू और कई जानवरों का सामना हो सकता है। कांटों से भरा हुआ रास्ता।
पूरा झरना रहता है। और अब हम लोग ऊपर चल रहे हैं झरने की ओर बढ़ते हुए। हम लोग पहुंच गए हैं जिस झरने की हम बात कर रहे थे, वो यही झरना है। अभी काफ़ी कम झरने में पानी है। वैसे बरसात के मौसम में ये झरना इतना होता है कि यहाँ पे ठहरना मुश्किल होता है। और हम लोग अब इस झरने में थोड़ा सा विश्राम करेंगे, इसके बाद हम यहाँ से अपना वापस चले जाएंगे। कुदरत की जो बेहिंतहा जो आप खूबसूरती है, उस चीज़ से हम वाकिफ़ नहीं है, तो आप इस चीज़ को आप देखें तो आपको बहुत इस चीज़ का आप लुत्फ़ उठाएंगे। जब बारिश होती है तब यहाँ पे बहुत पानी जमता है और आने के लिए कोई रास्ता नहीं होता है। तो मेरी राय ये है कि अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो बारिश के 3-4 दिनों के बाद आइए। ये जो जगह है वो करीब 3 तरफ से पहाड़ से घिरा हुआ है। बहुत जद्दोजहद करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं। काफ़ी पथरीला रास्ता था और उसको हम लोग पार करते हुए आखिरकार इस झरने के पास पहुँच ही गए हैं। आपको अगर वीडियो ये अच्छी लगती है तो इसको लाइक करें और शेयर करें और अपना कमेंट जो है वो देना ना भूलें।